guys, my name is Vartika Bachani. मेरा बेटा है अयान बचानी. When he was 5 year old, उसको कफिंग का एंड लाइक कि खांसी इतनी ज़्यादा होती थी कि मैं थक गई थी एलोपैथिक दवाइयाँ कर करके. लेटर ऑन मुझे पता चला कि होम्योपैथी इज़ द बेस्ट ऑप्शन. एंड सीरियसली जब मैंने एंटर किया होम्योपैथी के लिए, मेरे को लगता है कि पर्सनली होम्योपैथी से अच्छा और कोई इलाज हो ही नहीं सकता इन सब चीज़ों का. लाइक इम्यूनिटी सिस्टम अगर डाउन है, कफिंग है, और भी शायद बड़ी बड़ी होंगी शायद जो मुझे नहीं पता है कि जिनका इलाज शायद होम्योपैथी में है भी. बट मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ. मेरे बेटे को आए दिन सर्दी, खांसी, बुखार का जो प्रॉब्लम था वो सिर्फ होम्योपैथी से ही सॉल्व हुआ है. एंड थैंक्स टू डॉक्टर केतन शाह, नाउ ही इज लाइक, मेरे पास वर्ड्स नहीं है कहने के लिए कि हाउ आई फील कि उनके कांटेक्ट में आने के बाद मुझे ऐसा लगता है कि ये सब चीज़ें तो यानी बहुत नॉर्मल हो गई है. अब तो फ्रिक्वेंटली हमको जाना भी नहीं पड़ता है डॉक्टर के पास और चीज़ें बहुत इजी हो गई है. सो माई हार्टली थैंक्स टू डॉक्टर केतन शाह. थैंक यू सो मच. होम्योपैथिक प्रैक्टिस में ज़्यादातर हमारे पेशेंट्स छोटे बच्चे ही होते हैं. पीडियाट्रिक प्रैक्टिस बहुत अच्छी होती है होम्योपैथी में. जब कब कोई कफ कोल्ड या अस्थमा वाला या एलर्जी वाला बच्चा हमारे पास आता है, तब हम दो तरह से ट्रीटमेंट करते हैं. एक, जब बच्चा बीमार हो, उसको बुखार हो या कफ कोल्ड हो, तो उसको ठीक करने के लिए दवाई देते हैं. और जब बच्चा सही हो, मतलब उसको कोई तकलीफ नहीं हो, तब हम उसको इम्यूनिटी बढ़ाने की दवाई देते हैं. तो छोटे बच्चों के लिए ये बहुत अच्छा है, क्योंकि दवाई बहुत मीठी है, इसलिए पेरेंट्स को तकलीफ नहीं होती है बच्चों को दवाई पिलाने में. और कफ सिरप नहीं देना पड़ता है. कफ सिरप में ज्यादातर सिडेशन होता है, उससे बच्चा डल होता जाता है. और इनहेलर्स या नेब्यूलाइजर, इससे भी हमेशा के लिए छुटकारा मिलता है. तो मैं सजेस्ट करूंगा कि ऐसे क्रॉनिक डिजीज में, बच्चे के क्रॉनिक डिजीज में होम्योपैथी बहुत अच्छा रिजल्ट देती है. तो आप भी अपने बच्चों के लिए उनकी सारवार में होम्योपैथी का ही यूज कीजिए. बच्चा आराम से ले लेगा और हमेशा के लिए, मतलब परमानेंट क्योर है होम्योपैथी में ऐसे क्रॉनिक डिजीज में. तो जो जो बार बार बच्चा बीमार होता है, उसके सामने उसकी इम्यूनिटी डेवलप होगी. थैंक यू. बी हैप्पी विथ होम्योपैथी.